भाई मेरे हाथ में इस टाइम एक पार्सल आया हुआ है और ये पार्सल हमारे पास सफर कर कर आया है छत्तीसगढ़ के रायपुर से। और इसके अंदर कौन सा फोन है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन इनके कस्टमर का नाम है हंसराज सोनी। तो अगर आप एक आईफोन यूजर है, आप एक एंड्रॉइड फोन के यूजर है और आप भारत के किसी ऐसी जगह रहते हैं जहां आपको एक अच्छा मोबाइल रिपेयरिंग शॉप नहीं मिल पा रहा है, या आप सीधा एक सर्विस सेंटर से फोन को रिपेयर कराना चाहते हैं, तो अपने फोन को बाय पार्सल हमारे इस thePhoneMechanic.com के सेंटर पे डायरेक्ट जो है भेज सकते हैं। और इसके अंदर कौन सा फोन है इसकी पूरी फुल वीडियो आप देख सकते हैं मेरे YouTube पेज पे जाकर।